श्रेया मेरे बच्चे को बहुत हिचकी लगती है और हम लोग टेंशन में आ जाते हैं कि बच्चे को हिचकी क्यों लग रही है। टेंशन मत लेना, बच्चों को हिचकियां आना इज एब्सोल्युटली नॉर्मल। क्यों पता है आपको? एज पर आयुर्वेदा वात पित्त कफ में छोटे बच्चों में कफ सबसे ज्यादा होता है और उस कफ की वजह से अगर कभी फीडिंग करते वक्त बॉटल से दूध लेके होते वक्त अगर एयर क्लॉक हो जाता है प्लस कफ ज्यादा होने की वजह से बच्चा हिचकियां करता है। टेंशन मत लेना, बच्चा कई बार 14, 15, 20 भी बैक टू बैक हिचकी कर सकता है। बच्चे को फीडिंग के लिए ले सकते हो या बच्चे के मुंह पे थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हो, हिचकी रुक जाएगी। नहीं रुकती है तो थोड़ा सा लेके घूम लो, बट टेंशन मत लेना, बच्चे ने हिचकी लेना नॉर्मल है।